हाय दोस्तों, CPCT हिंदी टाइपिंग सीरीज़ हमने चालू किए थे, जिसमें से ये फर्स्ट क्लास हो चुकी है, सेकंड क्लास भी हो चुकी है, थर्ड भी हो गई है, फोर्थ भी और फाइव भी। हम आज सिक्स क्लास देखेंगे। तो देखते हैं, आज हम सिक्स क्लास होम प्लस टॉप प्लस बॉटम रो की देखेंगे। चलो देखते हैं छठवीं क्लास। चलो अब देखते हैं छठवीं क्लास। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों, उतनी ज़्यादा स्पीड बढ़ेगी। बोल करी बी बिल सुधारो चाहेगी महंगी पसंद बार दाहिने स्वागत दर्शन एम्बुलेंस धीरे नागरिकों बोलती करोगे गाल बजा संग्राम 20वां 19वां गांधी बारंबार दयालु 11 अनदेखा बिल्कुल बकवास सदस्य तब 15 रामानंद कंधा शादी शुदा संजीदा नागरिक करेंगे राजगुरु 15वां गला दिवाली सुअर पंजाब अरे दूसरी शादी असहयोग गाए हुए 19 हिरन त्याग सुंदर ध्यान जाइए 2 12 साई मन बजे पागल अगले अहिंसक दांतों की किराए कदाचित गांधी जी चंद्र बुलाना
अकेला संप्रदाय इसका गुल खाने अधिकतर 12 कहिएगा अकेले पूर्णतया लगती उनको विचारधारा सुखदेव दिखा उनका दान अगस्त किए योगदान नंबर बहुधा दारू करोगी 32 तुलसी दास बोस वारदाते बाग बोलते देख अंगुली योजनाएं करेंगी खराब चाहेंगे जल्द बकरियों अमेरिकन मांग 21। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही और भी क्लास देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वाचिंग।